हेलो दोस्तों, नमस्कार। हम बात करेंगे सर्दी, खांसी, नज़ला, बुखार के लिए। और खांसी बहुत भयंकर चलती हो, सर्दी बहुत ज़्यादा हो गई हो, गले में खराश हो गई हो और घोड़ा खांस जैसी चलती हो, रुकने का नाम नहीं लेती हो, खांस खांस के पूरे आते एकदम पेट दर्द करने लग जाता हो और नाक से बहुत सर्दी हो गई हो, लाल लाल हो गई हो, तो ऐसी स्थिति में एक दो तीन प्रयोग बताऊंगा, घरेलू नुस्खा, जो बहुत ही अच्छा है और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा है। आप इसका प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें करना क्या है, हल्दी लेना है, हल्दी पाउडर आप ले लीजिएगा आधा चम्मच, उसको डायरेक्ट यहाँ पर रख लीजिएगा और 2-3 मिनट तक उसको दबा के रखिएगा। ना पानी पिए ना कुछ नहीं पिए। ऐसे यहाँ पे जो गला नहीं है, यहाँ पर इसको जो उसका रस चारों तरफ फैलेगा इधर, क्योंकि हल्दी एक क्यूरक्यूमिन नामक पदार्थ इसमें पाया जाता है और यह इन्फेक्शन को दूर करता है, एंटीसेप्टिक एंटीबायोटिक का काम करता है। ये बहुत ही बेस्ट दवाई है, हल्दी पाउडर है और जिसके बाद में आप गुनगुना पानी पी सकते हैं। पहला प्रयोग यह हो गया, इससे तुरंत खांसी ठीक हो जाती है। दूसरा प्रयोग, 1-2 काली मिर्च लिए और मुंह में रख के उसको चबाइए, धीरे धीरे उसका रस चूसिए, उससे भी खांसी धीरे धीरे ठीक होने लगती है। तीसरा प्रयोग, तुलसी का पत्ते, उसमें 2-4 काली मिर्च मिला के 8-10 पत्ता ले लिया, 2-3 काली मिर्च ले ली, मुंह में रख के उसका रस चूसिए, इससे भी खांसी ठीक होती है। और चौथा प्रयोग, आप अदरक का टुकड़ा ले लीजिएगा, इतना सा उसको छील लीजिएगा, छील के उसको सेकिए, तवे में सेक लीजिए अच्छे से और उसमें हल्दी लपेट के मुंह में रख लीजिए। उसका रस आप धीरे धीरे चूसते रहिए, खांसी एकदम ठीक हो जाएगी। और आप काढ़ा बनाकर भी पी सकते हो। काढ़ा कैसे बनाएं, तो इसमें ऐसे बनाना है, 1 गिलास पानी रख देना है, तुलसी का पत्ता कूट पीस के डाल देना है, काली मिर्च डाल देना है और इसमें लौंग हो तो लौंग भी डाल सकते हैं, 1-2 लौंग डाल दीजिएगा और दालचीनी का टुकड़ा भी इसमें डाल दीजिए, पाउडर तो पाउडर, और हल्दी भी इसमें डाल दीजिएगा और अजवाइन, जीरा, सौंफ भी इसमें डाल सकते हैं। डाल के इसको अच्छे से उबाल लीजिएगा। जब 1/4 पानी रह जाए तब इसको उतार लीजिएगा और इसको छान लीजिएगा। छान के इसको पिए, सुबह शाम दोनों टाइम पिए तो सर्दी जुकाम बुखार भी इससे ठीक हो जाता है। अगर बुखार ज़्यादा है तो इसमें गिलोय भी आप डाल सकते हैं। 3-4 दिन तक आप पिएंगे, 3 दिन में कैसा भी बुखार, सर्दी, जुकाम, खांसी हो, ठीक हो जाता है। ये बहुत ही ज़बरदस्त मेडिसिन है, आप इसका प्रयोग करके लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये मैंने घरेलू जो नुस्खा बताया बहुत ही कारगर है और तुरंत रिजल्ट देने वाला है। खांसी कैसी भी हो, इससे तुरंत ठीक हो जाती है। कहीं डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। आप थोड़ा बहुत इंतज़ार करिए,
2-3 दिन तक आप इंतज़ार करिए। 2-3 दिन तक आप इस काढ़े को बना बना कर पिए। 3 दिन के अंदर कैसा भी बुखार हो, सर्दी खांसी हो, एकदम ठीक हो जाएगी। आप घबराए नहीं। आज काशी उठ के अस्पताल पहुंच गए, 200-500-1000 रुपये वहाँ दे के आ गए। फिर 7-8 दिन तक आपने दवाई गोली खाई, तब ठीक हुए हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं करना है, थोड़ा बहुत सहन भी करना है। और काढ़ा बनाकर आप तुरंत स्टार्ट कर दें तो 2-3 दिन में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और ये सुरक्षित दवा है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो एक घरेलू नुस्खा पहले करें। अगर कहीं घरेलू नुस्खा कर लिया है, समझ में नहीं आ रहा है, तो हमारा नंबर है 62 66 54 80 58। इस पर आप संपर्क कर सकते हैं और ज़्यादा दिक्कत है तो आप हॉस्पिटल पर जा सकते हैं। लेकिन पहले हम प्राथमिक उपचार को महत्व देना चाहिए। जितना अपन से हो सके उतना हम आयुर्वेदिक होम्योपैथिक मेडिसिन से इलाज करना सीखें, क्योंकि ये सुरक्षित है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये फ्री का इलाज है आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का। ये अपने रसोई घर में ही सब कुछ मिल जाता है, आप इसका प्रयोग कर सकते हैं और लाभ उठा सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है, इसका प्रयोग करिए ना। 3-4 दिन तक तो आप कंटिन्यू करें तो जब भी जाके आपको फ़ायदा होगा। और 3-4 दिन में आप कैसी भी बुखार हो, सर्दी खांसी हो, एकदम ठीक हो जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं, ताकि आपको ज़रूरत के हिसाब से वीडियो मिलता रहेगा। और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।